بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. عزیزان گرامی، بزرگواران دین و ملت، علماء کرام، طلاب عزام، سلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے اس خدا وحدہ لا شریک کا لاکھ لاکھ شکر گزار ہوں کہ جس خداوند عالم نے مجھے اور آپ کو، یعنی اس حضرت انسان کو، ایک نجس نطفے سے خلق کر کر اس کائنات میں تمام مخلوقات میں سب سے افضل و بالا تر قرار دیا. اس خداوند عالم کا لاکھ لاکھ شکر گزار ہوں کہ جس خداوند عالم نے مجھے اور آپ کو اسے روئے زمین پر بھیج کر تنہا نہ چھوڑا، میری اور آپ کی ہدایت کے لیے 124,000 انبیاء الہی کا سلسلہ جاری رکھا. جب یہ انبیاء کا سلسلہ منقطع ہوا، ختم ہوا، تو امامت کے ایک سلسلے کو شروع کیا تاکہ یہ حضرت انسان خداوند عالم کی راہ سے بھٹک کر شیطان کی راہ پر نہ چلا جائے. اس خداوند عالم کا اللہ تعالیٰ تمام حاضرین مجلس، تمام حاضرین محفل، علماء کرام کی خدمت میں، اولاً امام زمانہ کی خدمت میں اس مبارک دن کے موقع پر حدیث تبریک پیش کرتا ہوں، اور اب تمام مومنین کی خدمت میں حدیث تبریک پیش کرتا ہوں. آج کا دن وہ دن ہے کہ جس دن خداوند عالم کے ایک نور کا ٹکڑا اس روئے زمین پر واقع ہوا ہے. ایک نور ہے، ایک اسی نور کا حصہ ہے، ایک نور کامل نور ہے، ایک وہ ہے جو آپ کے لیے شریعت کو لے کر آیا ہے، ایک وہ ہے جو اس شریعت کی حفاظت کرتے ہوئے تمام مشکلات اور صعوبتوں کو برداشت کرتے ہوئے اس دین مبین کو ہم تک اور آپ تک پہنچاتا ہے. جس آئے کریمہ، زیادہ نہ کہوں کیونکہ وقت نہیں، زیادہ نہ کہتے ہوئے جس آئے شریفہ کی تلاوت کا شرف بندے نے حاصل کیا، جس میں خداوند عالم فرماتا ہے ہم نے رسول، اے رسول ہم نے تمہارے لیے اس رسول کو نمونے عمل قرار دیا. نمونے عمل اگر آج کے زبان میں استعمال کیا جائے، کہا جائے، تو رول ماڈل کے ہوتے ہیں. اگر فرمایا کہ ہم نے اس رسول کو بھیجا تمہارے لیے رول ماڈل بنا کر بھیجا، اور اس شخص کے لیے جو اللہ اور یوم قیامت کا امیدوار ہو، قیامت پر یقین رکھتا ہو اور کثرت سے خداوند عالم کو یاد کرتا ہو، یہ رسول وہ ہے جس کو خداوند عالم نے میرے اور آپ کے لیے ان لوگوں کے لیے جو دندناتے ہوئے پھرتے ہیں، یہ کہتے ہوئے پھرتے ہیں کہ ہم امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، ہم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چاہنے والے ہیں، ان کے لیے نمونے عمل، رول ماڈل قرار دیا. اب میرے اور آپ کے اختیار میں ہے کہ میں اور آپ فقط زبانی عاشق رسول بن کر رہنا چاہتے ہیں یا کردار رسول کو عمل میں لا کر حقیقی معنوں میں نمونے عمل رسول اللہ کو قرار دینا چاہتے ہیں. Amen.
तो रसूलुल्लाह को नमूने अमल यानी रोल मॉडल करार दिया, उसवे हसना करार दिया। खुदावंद आलम ने अपने इस हबीब का तारुफ उस तरह करा, एक इंसान कामिल के तौर पर इसका तारुफ कि ये इंसान कामिल है, रोए जमीन पर आया है हिदायत के लिए, ये वो नबी है। ये किस माशरे के दरमियान में आया था आप और मैं जानते हैं, बखूबी इल्म रखते हैं, तमाम लोग साहिब इल्म है। फिर भी जिक्र करता चलूं, उस माशरे में, उस बदतर से जलील और हकीर माशरे में पैगंबर आए थे। वो माशरा जो अपने बेटियों को जिंदा दरबार कर दिया करते थे, वो लोग जो छोटी छोटी बातों पर एक दूसरों पर तलवार खींच दिया करते थे, उस माशरे में, उस हकीर कौम में ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और उस माशरे को और उस कौम को दुनिया की बाला तरीन कौमों में से करार दिया। ये अजमत पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये खुदावंद आलम ने उसवे हसना करार दिया है। किसको पैगंबर इकराम सल्लल्लाहु, अब इनकी जिंदगी के हवाले से कुछ चीजें पैगंबर के अखलाक को देखें। खुदावंद आलम कुरान में फरमाता है इन्नका लअला खुल्किन खुल्किन अजीम, ए पैगंबर आप अखलाक के सबसे बेहतरीन दर्जे पर फाइज हैं। अखलाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदावंद आलम इस आयत के जरिए अपने हबीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीधा कर रहा है इन्नका लअला खुल्किन अज़ीम, ए पैगंबर आप अखलाक के बेहतरीन दर्जे पर फायज हैं। अब खुदावंद आलम ने तआरुफ कराया कि ये नबी कौन है, नमूने अमल है। दूसरी जगह फरमाया अखलाक के बुलंदतरीन दर्जे पर फायज है, अखलाक के दर्जे पर ही फायज है ना। अगर मैं और आप किसी रास्ते से चलते हुए जाएं, कोई मुझ पर और आप पर एक पत्थर फेंक कर मार दे, वल्लाह वल्लाह में और आप उसको जवाब देंगे या उसे भी पत्थर मारेंगे या उसके साथ जाकर झगड़ा करेंगे, लड़ाई करेंगे। मेरा पैगंबर, मेरा नबी इतना अजीम है, पत्थर पड़ रहे, खामोशी से जा रहे हैं, कूड़ा करकट फेंका जा रहा है, इस्लाम की तबलीग करते हुए जा रहे हैं। दुश्मन इस्लाम पैगंबर को मुसलसल तकलीफ पहुंचाते जा रहे हैं, पैगंबर उनके लिए दस्त पे दुआ है, परवरदिगार उनको हिदायत अता फरमा। ये किरदार है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। अगर आशिक रसूल हैं, अगर अपने आप को मानते हैं कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं, तो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार पर चलने की हम अपनी कोशिश करें। एक चीज क्या, पैगंबर का खुल्क अखलाक, पैगंबर के अखलाक। दूसरी चीज पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बख्शिश, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बख्शिश। और किसी को माफ करना बेहतरीन सिफात में से एक सिफत है, बेहतरीन और पसंदीदा सिफात में से एक सिफत है। खुदावंद आलम कुरान में इरशाद फरमाता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खुज़िल अफ़्वा वअमुर बिल उर्फ़ वअअरिज़ अनिल जाहिलीन। खुदावंद आलम फरमाता है नबी नरमी के साथ दरगुजर का, माफी का तरीका इख्तियार करो, नरमी के साथ लोगों के साथ पेश आओ और मारूफ की तलकीन किए जाओ और जाहिरों से न उलझो। खुदावंद आलम अपने नबी को हुक्म दे रहा है, ये तरबियत तो ये तालीम है मेरे और आपके नबी की कि अगर कोई शख्स नादानी में कोई गलती कर बैठे तो उसको माफ कर दे, नहीं है कि उसका गरेबान पकड़कर उसको खींच कर नीचे लाए। ये किरदार है हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है,
कि किसी के गरेबान को पकड़ कर जेल आए, पर अपने आप को आशिक रसूल कहते हैं ना, तो अपने माशरे में गौर करें। चीजों को इंशाल्लाह बयान करूँ आपकी जहमत दूंगा, अपने माशरे में गौर करें, क्योंकि हम पिछले कई अरसे से हम देखते आ रहे हैं हमारा माशरा किस चीज की तरफ जा रहा है, कहां जा रहा है हमारा माशरा। एक बाप, एक मिसाल दे दूं उसके बाद आगे बढ़ूंगा, एक बाप एक भाई ये गवारा करता है, एक बाप, ये बड़ा सख्त जुमला है अगर आप बर्दाश्त कर सके, एक बाप और एक भाई ये बर्दाश्त कर सकता है कि उसकी बहन उसकी बेटी उसकी बीवी उस तरह से जींस और उस तरह के अजीब और गरीब लिबास पहनकर बाजार में फिरती रहे, एक शख्स ये गवारा करता है, तो यकीन जाने वो खुदा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आशिक नहीं हो सकता। यकीन जाने अगर आप भाई की गैरत इस चीज को बर्दाश्त करती है कि उसकी बहन हजार नामहरों के मैने महरमों के दरमियान में से बेपर्दा होकर निकलती है, शादियों में इस तरह के लिबास पहनकर निकलती है कि सामने वाला मर्द किसी दूसरी हालत में गलत हालत में तब्दील हो जाए, लानत हो ऐसे भाई की गैरत पर, लानत हो ऐसे बाप की, उस ऐसे बाप की शख्सियत पर कि वो अपने आप को आशिक रसूल पर कहता है उसकी बेटी शैतान की फॉलोअर बनी बैठी है, उसकी बेटी शैतान की फॉलोअर बनी बैठी है। सोशल मीडिया तो आप यूज करने वाले लोग हैं, इंस्टाग्राम आप तमाम के तमाम लोग यूज करते हैं, हालत देखिए इंस्टाग्राम हमारे माशरे की लड़कियों हमारी बहनों की इंस्टाग्राम आईडी की हालत देखिए हमने और आपको। तो सिर्फ इतना कहना है कि अपन नमूने अमल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते हैं, तो पहले अपनी जिंदगी में अमल करें, ना तो फकत और फकत ज़बान से कहें कि रसूलुल्लाह नमूने अमल है। परवरदिगार बहक मोहम्मद व आल मोहम्मद, परवरदिगार हमें सही मानों में मुसलमान और आशिक रसूल बनने की तौफीक दे, परवरदिगार बहक मोहम्मद व आल मोहम्मद, परवरदिगार जितने लोग यहां मौजूद हैं उनके दिली हवाएं शुरू फरमा, अल्लाह तकबल मिन्ना इन्नका अंतस समीउ अलीम, बिरहमतिका या अरहमर रहीम, मोहम्मद व आल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।